नमस्कार, स्वागत है आपका IIT यानी इंस्टीट्यूट फॉर इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट में, और आपके साथ मैं हूं अभिषेक शर्मा। स्वच्छ पेयजल एक मूलभूत आवश्यकता है, और पानी की क्या इंपॉर्टेंस है ये शायद आपको बताने की जरूरत नहीं है। कई बार नगरपालिका द्वारा पानी की आपूर्ति नहीं हो पाती है, ऐसे में लोग पानी की आपूर्ति पाने के लिए अपने घरों में वाटर टैंक्स इंस्टॉल करते हैं। आज कुछ देर के लिए अपने समय से पीछे चलते हैं, और आपको याद होगा कि लोग पानी भरने के लिए पनघट पे जाते थे, लोग पानी भरने के लिए कुएं का इस्तेमाल करते थे, लेकिन उस पानी को कैसे स्टोर किया जाए ये लोगों की सबसे बड़ी परेशानी थी। इस बात को बहुत ज़्यादा परेशान होते थे लोग, लेकिन जैसे जैसे समय बीता तकनीक भारत में आती चली गई, और उसके बाद इस प्रॉब्लम का सल्यूशन भी मिला, और इस प्रॉब्लम का सल्यूशन बन के आया ये वाटर टैंक। क्या आपने कभी सोचा है कि जो हमारे छतों पे वाटर टैंक लगा होता है उसे किस तरीके से बनाया जाता होगा? नहीं ना, कोई बात नहीं। आज आपको इस इंडस्ट्रियल वीडियो के माध्यम से हम बताएंगे कि किस तरीके से इस वाटर टैंक को बनाया जाता है। और इस वाटर टैंक को कैसे बनाया जाता है इसको अच्छे से बताने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जिंदल सैनिटरी वेयर के MD मिस्टर सिद्धार्थ जिंदल। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल पे। हेलो सर, जो हमारे छतों पे वाटर टैंक्स होते हैं इसको कैसे बनाया जाता है, फ्रॉम स्टार्ट टू एंड आप मुझे और हमारे व्यूअर्स को बताएं। वाटर स्टोरेज टैंक इंडस्ट्री, यू नो, इट इज अ यू नो बेसिक हाउस होल्ड प्रोडक्ट फॉर ऑल आर इंडियंस टू स्टोर वाटर। वाटर स्टोरेज इज अ बिग प्रॉब्लम इन इंडिया, सो दिस इज अ रोटो मोल्डिंग टैंक। यू कैन से द रोटो मोल्डिंग टैंक इज द बेस्ट एंड ट्रेडिशनल, द बेस्ट अप्रोच फॉर मेकिंग वाटर स्टोरेज टैंक इज रोटो मोल्डिंग। सो दीज आर द मशीन्स, you can see these are the rotor molding machines. So we source the raw material from, you know, the companies like Gale, IOCL. The raw material is like LLDP, HDP. So this is the basic raw materials we source from, you know, these big companies. Then we add master batch. Our master batch is to add colors. So you see the tanks of different colors. As you can see, there is a green color tank. You must have seen golden, blue. So these are different colors. So basically, the white color is the best, which we prefer, because it is UV stabilized and heat resistant. Earlier you must have seen black color tanks, but the black color, it absorbs more heat. So we came up with this idea of making it in white color to make it heat resistant. So how we manufacture, you can see in these machines, we get the raw material, we add colorant, master batch, and we put it into this machine, and this is a rotor molding technique. So the material we pour in the molds. The machine then it rotates. When the mold rotates, the material get heats. When it's get heated, it takes the shape of this mold. This kind of the different design. So this is how it comes up. And if you can see, the tanks has different variants also. We have 3-layer, 4-layer, 5-layer, the lid with the with the knob, but we came up with this unique threaded lid. Sir, as you can see, this threaded lid. एक दिन में कितने वाटर टैंक्स बनते हैं सर यहाँ पे? See, we have a capacity of around making around 8 to 10 lakh liters per day. अगर मैन पावर की बात करें तो कितने मैन पावर की आवश्यकता होती है सर वाटर टैंक्स इंडस्ट्री में? No, it depends on the capacity and the machine, the production capacity of the machine, and the process through which you are making these tanks. If you talk about a small machine, then maybe around 8 to 10 people required for one machine. Sir, जब final products बन जाते हैं, उसको dispatch में किन बातों का ध्यान रखना होता है? जब हम अपना final product transport कर रहे होते हैं, तो किन बातों का ध्यान रखना होता है? While loading, you can say should be loaded properly, because it has a chances of breakage. If a guy or a labor if doesn't unload or load or unload properly, it has more chances of getting break. We try to reuse the that thing, the product which is the tank which is not properly made. So we take out those tanks and we grind it, and then we try to reuse. जो नए एंटरप्रेन्योर्स आना चाहते हैं इस इंडस्ट्री में, उनको आप क्या कहना चाहेंगे सर? दे आर वेलकम, सो आई विल से दैट इट इज अ गुड इंडस्ट्री, एंड इफ यू कैन पुट योर हार्ट आउट इनटू दिस प्रोडक्ट,
So there is no looking back and there is a good opportunity. Thank you so much, sir. Thank you so much. तो देखा आपने किस तरीके से वाटर टैंक्स को बनाया जाता है. अब हम जानेंगे कि किस तरीके से SDPE पाइप्स और PVC पाइप्स को बनाया जाता है. और इसको बताने के लिए हमारे साथ मौजूद रहेंगे जिंदल सैनिटरीवेयर के प्लांट मैनेजर शोएब खान. तो चलिए उनसे चल के बात करते हैं. सर बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल पे. थैंक यू सर. SDPE पाइप्स क्या होता है? SDPE पाइप एक्चुअली क्या है कि हाई डेंसिटी पॉलीएथिलीन पाइप होता है जो हमारे इस तरह की प्रोसेस से बनाया जाता है. SDPE एक्सट्रीम वोल्टिक मशीन होती है, उससे हम तैयार करते हैं. सर SDPE पाइप्स का जो भी प्रोसेस है आप मुझे और हमारे व्यूअर्स को बताइए कि किस तरीके से SDPE पाइप्स को बनाया जाता है. बिल्कुल आइए मैं आपको पूरी डिटेल बताता हूँ इसकी. पहले सबसे पहले तो क्या है कि हम मटेरियल की मिक्सिंग करते हैं. ये आपके सामने ही है, यहाँ देख सकते हैं आप इस तरह से. जो हमारा फर्स्ट प्रोसेस है, हम मटेरियल परचेस करते हैं, वो चाहे गेल का हो या IUCL का हो, जो डिफरेंट जो अपने इंडिया में जो बिग मैन्युफैक्चरर हैं रॉ मटेरियल के, उन्हीं के थ्रू हमारा मटेरियल परचेस किया जाता है. फिर उसकी हम यहाँ पर मिक्सिंग करते हैं. आप देख सकते हो यहाँ पर मटेरियल को, इसमें मास्टर बेच भी मिक्स है. इसको यहाँ से हम फीड कराने के बाद इस मशीन के हॉपर ड्रायर में लेते हैं, जहाँ पर इस मटेरियल की 80 डिग्री के आसपास तक प्री हीटिंग होती है, जो ऑलरेडी सारा का सारा ऑटोमेटिक प्रोसेस है. प्री हीटिंग होने के बाद यही मटेरियल अपने आप स्लोली मूव करता हुआ मेल्टिंग प्रोसेस से होता हुआ साइजिंग तक आता है, जहाँ पे इसका डाई हेड एज पर साइज के हिसाब से जो हम सेट करते हैं वो लगाया जाता है. जैसा कि आप देख रहे हैं ये पाइप यहाँ पर निकल रहा है, SDPE का पाइप है 160 mm PN6 में. ये वैक्यूम टैंक से निकल करके स्प्रे टैंक में आ रहा है, जो यहाँ पर ठंडे पानी के द्वारा इसकी कूलिंग हो रही है. ये 8 मीटर का टैंक है, इसमें पाइप की बराबर कूलिंग करते हैं हम. जैसे जैसे यहाँ से आगे बढ़ेंगे तो पाइप की कूलिंग निकलने के बाद इसकी प्रॉपर प्रिंटिंग होती है, जो हमें चाहिए होती है. प्रिंटिंग मशीन आपके सामने देख सकते हो आगे बराबर चल रहा है. ये सारा प्रोसेस सारा ऑटोमेटिक है. सर कितने मैन पावर का यूज होता है इस पाइप्स को बनाने के? अगर एक मशीन है तो एक मशीन के लिए हमें एक ऑपरेटर और 2 हेल्पर की जरूरत पड़ती है. टोटल 3 पर्सन की रिक्वायरमेंट होती है एक मशीन के लिए. और अगर बात करें इलेक्ट्रिसिटी की तो कितनी इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन है सर? अराउंड एक मशीन चलाने के लिए अगर ट्रिपल लेयर मशीन है आपके पास तो 150 kW का लोड लग जाता है. और अगर कोई वेस्टेज आता है तो कितने परसेंटेज का वेस्टेज होता है सर? 2% मैक्सिमम, से ऊपर नहीं होता. और क्या प्राइसिंग होती है सर इसकी, अगर हम मार्केट प्राइस की बात करें? अभी आजकल जो रेट है वो कॉन्स्टेंट नहीं है, बट फिर भी बोल सकते हैं कि अराउंड 145 से 150 रुपए केजी पर के हिसाब से इसकी मार्केट में सेल चल रही है. आने वाले सालों में इसका क्या फ्यूचर है सर, अगर हम बिजनेस पर्सपेक्टिव में बात करें तो? बिजनेस के अकॉर्डिंग तो SDPE पाइप की मार्केट बहुत ब्रॉड है और डे बाय डे बढ़ती ही जा रही है, क्योंकि हमारे यहाँ जैसा कि हमारी भारत सरकार जो काम कर रही है उसके हिसाब से इसकी आने वाली जो टाइम है फ्यूचर है बहुत अच्छा है, और सबसे हैवी मार्केट पाइपलाइन में होने वाली है. जो नए एंटरप्रेन्योर्स इसमें आना चाहते हैं उसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे सर? फ्यूचर के अकॉर्डिंग तो लोग इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, और इसकी मार्केट ट्रेंड को देखते हुए इसका फ्यूचर बहुत ही बेहतर होने वाला है. सर हमने SDPE पाइप्स के बारे में जाना, अब जरा PVC पाइप्स के बारे में बताइए. PVC पाइप्स होता क्या है? PVC पाइप एक्चुअली क्या है, इसका पूरा नाम पॉलीविनाइल क्लोराइड होता है. ये रिजिड प्रॉपर्टीज का मटेरियल होता है. इसका हम डिफरेंट तरीके से मिक्सिंग करके पाइप तैयार करते हैं. आइए मैं आपको थोड़ा डिस्क्राइब करता हूँ. इसका ये PVC जो है पाउडर फॉर्म में आता है. पाउडर फॉर्म में आने के बाद इसमें हम कुछ केमिकल एक्स्ट्रा प्रॉपर्टीज के लिए ऐड करते हैं, जो डिफरेंट कैटेगरी के होते हैं, और मिक्सर के द्वारा हम सारा ये तैयार करते हैं. जो हमारे ऑलरेडी ऑटोमेटिक सारे मिक्सर लगे हुए हैं, इसमें हम एक पर्टिकुलर टेम्परेचर तक इसको हीट करते हैं, तो ये पाउडर शेप में होने के बाद थोड़ा सा लिक्विडिटी हो जाती है इसमें, जिसको हम डायरेक्ट मशीन के फीडिंग करके मशीन से पाइप तैयार करते हैं. इसमें क्या है कि PVC का थोड़ा सा सेंसिटिव मटेरियल ये होता है कि इसमें कुछ केमिकल यूज होते हैं, कुछ स्टेबलाइजर यूज होते हैं, जिसको हम अराउंड 140-145 डिग्री तक मिक्सिंग करते हैं. मिक्सिंग करने के बाद इसको मशीन में कन्वेयर के द्वारा फीडिंग देते हैं. फीडिंग करने के बाद मटेरियल की मेल्टिंग होती है, जैसे कि मैंने SDPE के बारे में आपको बताया था. फीडिंग के बाद वही प्रोसेस है सेम जो SDPE का होता है, कि साइजिंग करनी पड़ती है मशीन की. पाइप के अकॉर्डिंग साइज को साइजिंग करने के बाद कूलिंग और स्प्रे दोनों प्रोसेस में भी एप्लीकेबल हैं.
उसके बाद साइजिंग, प्रिंटिंग, कटिंग वही प्रोसेस है जैसा कि एचडीपी में चलता है। बट ये क्या है कि इसमें थोड़ा सा रिजेक्शन रेशियो एचडीपी के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा होता है। रिजिड होने की वजह से इस पर फोकस एचडीपी से ज़्यादा लगाना पड़ता है। नए बिजनेस स्टार्टअप के लिए यही है कि उसको पहले नॉलेज होनी चाहिए बराबर। नॉलेज होने के बाद ही बिजनेस स्टार्ट करें तो सारी कैटेगरी एक साथ में लेके चलना पड़ेगा, तभी मार्केट में सर्वाइव कर पाएंगे। अदरवाइज कंपटीशन के टाइम में एंट्री थोड़ी मुश्किल है, बट कर सकते हैं। थैंक यू सो मच। थैंक यू। तो आज हमने देखा कि किस तरीके से वाटर टैंक्स, एचडीपी पाइप्स, पीवीसी पाइप्स को बनाया जाता है, एंड आई एम श्योर कि आपने जरूर कुछ ना कुछ इस वीडियो से सीखा होगा। और मैं धन्यवाद करना चाहूंगा जिंदल सैनिटरी वेयर का, जिन्होंने बेहद आसान तरीके से हमें बताया कि किस तरीके से वाटर टैंक, पीवीसी और एचडीपी पाइप्स को बनाया जाता है। तो जुड़े रहिए हमारे साथ, जिससे आपको मिलेगा नए और इनोवेटिव बिजनेस आइडियाज, इंडस्ट्रियल डॉक्यूमेंट्रीज, प्रोजेक्ट रिपोर्ट्स और भी बहुत कुछ। और अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए तो आप हमारे वेबसाइट www.iid.org.in पर जा सकते हैं या फिर स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। धन्यवाद।